This is their moment. This is India's pride. This women's 4x400 meter relay team, a blend of seasoned veterans and emerging stars. From the relentless drive of Poovamma to the electrifying speed of Jyothika, these women redefine limits with each race. As the world anticipates the Paris Olympics, India's relay teams stand ready. Hi, my name is Jyothika and I'm from Andhra Pradesh and I'm going to participate in Paris Olympics. Myself, M.R. Poovamma. This is my third Olympics. My name is Prachi. I'm a 400 meter event. Karti. Hi, I'm Vidya Ramaraj. I'm selected for Olympics with 4x400 meter women's relay. Hi, I'm Subha Venkateshan. I'm from Tamil Nadu. I'm 400 meters runner. For Olympian Poovamma, it's redemption of sorts after she suffered a major injury back in 2012. I'm very excited as always to represent my country and I feel very proud. The team is really good. When I had been to Olympics 16 years back in the 2008, I was in the reserve. So, tabhi to main choti thi 18 years ki thi. Olympics jana hi bahut important tha. Fir udhar jane ke baad aisa laga ki mujhe bhi team mein bhagna hai. So that was my aim. So after that, we worked hard for 2012 London Olympics, but I got injured, so I couldn't make that Olympics. So फिर चार साल फिर से ट्रेन किया 2016 में मेन टीम में. मुझे पर्सनली मुझे ये है कि हम लोग नेशनल रिकॉर्ड क्रिएट करना है और बिकॉज 2004 के बाद हमारा विमेन टीम फाइनल में नहीं पहुंचा. सो दिस वुड बी अ वेरी बिग अचीवमेंट इन टू द फाइनल्स एंड क्रिएट अ नेशनल रिकॉर्ड. हम लोग बहुत प्रिपेयर्ड था. जब पहले रेस भागा था हम लोग क्वालिफाई नहीं कर पाया, तो दूसरा रेस में हम लोग सोचा कि हम लोग कैसे तो कैसे क्वालिफाई करना ही है, बिकॉज दैट वॉज द फाइनल चांस वेयर वी कुड क्वालिफाई डायरेक्टली. सो वी गेव आर ऑल आउट एंड फाइनली भगवान भी हमारे साथ था, तो फाइनली वी मेड इट. आई वॉज एक्टिव इन ऑल द गेम्स, फुटबॉल, कबड्डी और सब गेम्स में थी. तो नेक्स्ट आता था एथलेटिक्स. सो 100-200 लॉन्ग जंप स्कूल टाइम्स में खेलती थी. फिर जब नेशनल्स के लिए सेलेक्ट हुआ देन मैंगलोर में कोच दिनेश कुंदर, सो ही सॉ मी एंड ही टोल्ड यू कम टू मंगला स्टेडियम. इट वॉज वेरी फार फ्रॉम माई प्लेस वेर आई यूज टू ट्रेन. So then my father used we shifted to the place where the track was available and my father used to travel 45 minutes. Mere se coach ne bola ki ek bar tu 400 bhago, jitna hoga utna bhago. So then I ran, I clocked 59 seconds. So then he said like it is not a bad timing, we'll prepare for the 400 meters. Aise mein 400 mein shift hua, then I created national record, junior national record in 2006. सो ऐसे मेरा जर्नी शुरू हुआ. जूनियर एशिया रिप्रेजेंट किया, वर्ल्ड यूथ रिप्रेजेंट किया. माय फर्स्ट इंटरनेशनल वाज इन द ईयर 2005 वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप. आई वाज इनटू द सीनियर नेशनल कैंप, दैट वाज माय फर्स्ट ओलंपिक्स. 2006 में सीनियर सैफ भी खेला. तो माय जर्नी वाज टोटली डिफरेंट. इंजुरी, अप एंड डाउन्स, लॉट ऑफ डाउट्स वेदर आई कैन कम बैक. पेरेंट्स का सपोर्ट भी इतना था कि मेरा माँ तो अभी भी मेरा साथ नेशनल मीट के लिए ट्रैवल करते थे. नाउ आई एम मैरिड, नाउ माय हस्बैंड सपोर्ट्स मी. सो एवरीथिंग ओवरऑल विद एवरीवन सपोर्ट आई एम स्टिल डूइंग एंड आई एम स्टिल इनटू दिस फील्ड. Jyothika, who ran the second leg at Bahamas, took to sports to fulfill the dreams of her father, who wanted his daughter to feature in the Olympics. I'm going to participate in Paris Olympics in the event 4x400 meters women. And this year I had participated in World Relays, which was at Bahamas.
and where we got selected for Olympics, and also in Asian relays, which we did mixed relay national record. And last year I also participated in Asian Athletics Championship, in which I got bronze. I started sports in the year 2014, and it's been 10 years. And you know, wearing India is everyone's dream. Like going to Olympics is everyone's dream. And I am here today representing India at Olympics. I came into athletics because it's his dream to see me at Olympics and to win medal for India at international level. So I just came into sports to make him proud and just to make him happy. This is my first Olympics, and I'm so excited to go there because many athletes will come, many record holders and all will come. I'm so excited to go perform with them, run along with them. Subha went on to win medals in national meets before she became part of the women's 4x400 meter relay team that won silver in the 2018 Asian Junior Championships. सब स्पोर्ट्स पर्सन का देखा तो सबका ड्रीम्स ओलंपिक्स ही है. सेम वो टोक्यो ओलंपिक्स जाने के टाइम ही यही फील हुआ था, वो वी आर ओलंपियन ऐसे फील हुआ था अभी. और अच्छा लग रहा है सेकेंड ओलंपियन बोलने के टाइम, और हैप्पी लग रहे. अभी वुमेन्स रिले देखा तो लास्ट टाइम ओलंपिक्स क्वालिफाई नहीं किया, हम मिक्स रिले में गई. ये टाइम आफ्टर लॉन्ग टाइम वी आर अगेन क्वालिफाई फॉर वुमेन्स रिले. सो डेफिनेटली हमको ये टारगेट है इंडियन रिकॉर्ड रखना है. 2004 में इंडियन रिकॉर्ड रखा, उसके बाद इंडियन रिकॉर्ड अभी तक जीता ही नहीं है. वो लास्ट टाइम कोविड टाइम है, वो इसलिए कंपटीशन गई है, बट इतना लोग का परफॉर्मेंस कर नहीं पा रहा था. बट इसलिए हम लोग ये टाइम बहुत हम गर्ल्स सब लोग बहुत हार्ड वर्क किया, कैसे भी हम क्वालिफाई करना है वुमेन्स रिले. क्वालिफाई करके हमको बेस्ट है वो नेशनल रिकॉर्ड रखना ही है. ये टाइम कैसे भी नेशनल रिकॉर्ड हम तोड़ के आएगा. मेरा फैमिली में फर्स्ट मेरा ग्रैंडफादर स्पोर्ट्स किया, उसके बाद वो जनरेशन में मैं कर रहा था. सो इसलिए वो बहुत सपोर्ट है. मैं कुछ भी किया तो मेरा पेरेंट्स भी फर्स्ट अलो नहीं किया वो स्पोर्ट्स में मैं आने हॉस्टल में ज्वाइन करने के लिए. फिर मेरा ग्रैंडफादर नहीं, उसको स्पोर्ट्स में ही छोड़ना है, उसको क्या करना है छोड़ दो वो करेगा. सो इसलिए बिकॉज ऑफ माई ग्रैंडफादर मैं स्पोर्ट्स में आया. सो मेरा अभी सारा मेडल मैं कुछ भी किया तो वो सारा उसका ही जाएगा. इतना फाइट कर सकते इतना फाइट करेगा, पोजीशन इज डिफरेंट, बट हमारा टाइमिंग भी देखेगा, सिंगल टाइमिंग देखा वो भी हम बेटर किया था, डेफिनेटली वी आर क्वालिफाई फॉर फाइनल्स. सो इसलिए चार ही लोग की इतना पुश करना है, बिकॉज वो एक माइक्रो सेकेंड में भी वो टाइमिंग क्वालिफाई के लिए मुश्किल लगेगा. इसलिए हम इतना पुश कर सकते इतना फिनिशिंग तक मैं फाइट करना है, वही है मेरा टारगेट. घर से 2012 में बाहर आया, 2012 में हॉस्टल ज्वाइन कर दिया, तो 2012 से अभी तक मैं बाहर ही है, घर में इतना टच नहीं है. तो इसलिए हमको खाना बहुत मिस करते थे, हमारा डोसा इडली पोंगल वो मिस करता था. इधर मिलेगा बट फिर भी उधर का अलग टेस्ट था. हाय, आई एम विद्या रामराज, आई एम सेटर फॉर ओलंपिक्स विद 4x400 मीटर वुमेन्स रिले. Happy because I'm the Indian part of the team. This is my first Olympics. I am a twin sister. Like twins, we are. She's name is Nitya Ramraj. I'm Vidya Ramraj. Now we prepared together for the Olympics, but she missed by 30 microseconds. But I qualified for Olympics. Anyway, she so supported me for everything. My mom's was interest in sports, because the girls doesn't do anything, there some societies will be say. So mom think we want to do something for our child. So we took both of in athletics field. So we because of mom only we came in got interest in sports. My name is Prachi. I do 400 meter event.
2018 में लास्ट 18 में और 19 में एशियन चैम्पियनशिप में मेडल लिया है दोहा कतर में. सो उसके बाद लास्ट ईयर एशियन गेम्स में मेरा सिल्वर मेडल है और अभी मैंने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है. एथलेटिक तो मैंने वैसे तो बेसिकली इधर से स्टार्ट किया है, पटियाला से, क्योंकि मेरा कॉलेज इधर ही था. तो कॉलेज टाइम से मैंने स्टार्ट किया है, बचपन से नहीं किया. तो एक बोलते हैं ना कर्म, एक जन्मभूमि एक कर्म भूमि, तो मेरी कर्म भूमि यही है, यही वाला ही ट्रैक है. तो इधर से ही मैंने स्टार्ट किया, तो इधर से बहुत सारी चीज़ें मेरे साथ जुड़ी हुई है. इधर मेरा कॉलेज है, जॉब भी इधर ही है, सो पूरा ही मेरे को पटियाला ही पसंद है. इसलिए मतलब ऐसे ट्वेल्थ के बाद मैं इधर आ गई, तो और अभी तक इससे ही जुड़ी हुई हूँ इधर से. पूमा ये तो काफ़ी सीनियर हैं, तो इनको तो मैं 18 में मैं कैंप में आई थी तो तब से जानती हूँ. काफ़ी सीनियर हैं, काफ़ी एडवाइस देते रहते हैं कि ऐसे करना है, ऐसे टीम को जोड़ के रखते हैं ना, जैसे वो ऐसे अच्छे से करते हैं, सबको जोड़ के रखते हैं. जैसे मैं नोट से हूँ तो वो लोग ऐसे नहीं रखते कि ये अकेली नोट्स है, वो अपने साथ ही रखते हैं, ऐसे ऐसे जोड़ के ही रखते हैं सब. मम्मी पापा सब खुश थे, भैया दीदी. सो मीन्स एक तो मैं अपने डिस्ट्रिक्ट से पहले मतलब फर्स्ट हूँ मैं, तो सब बोल रहे हैं कि आपकी बेटी ने तो इतिहास रच दिया है कि पहली बार ओलंपिक जा रहा है कोई हम अपने डिस्ट्रिक्ट से, और वो भी लड़की जा रही है. तो वो सभी खुश है, मतलब फुल गांव वाले, घर, फैमिली, ऑल रिलेटिव्स, सो पूरा ही यूपी फुल खुश है उसके लिए. अभी एक साल या दो साल की नहीं है, टेन ईयर्स हो गया, तो उस वो पूरी मेहनत है. और अभी हम प्रिपेयर्ड है कि हम उधर नेशनल रिकॉर्ड ब्रेक करें और उधर हम अपना बेस्ट दें, फाइनल पहुँचे, देश का नाम रोशन करें. नीरज चोपड़ा ने मेडल जीता है लास्ट ओलंपिक में. उसके पहले क्या होता था कि हम ओलंपिक जाके आते थे कि ओलंपियन का टैग हो गया, ओके. अभी क्या होता है, नीरज चोपड़ा के मेडल के बाद अभी सब में होगा कि हम भी मेडल लेके आ सकते हैं. तो ये अलग ही सबकी मानसिकता चेंज हो गई है इसके लिए. तो अभी हमारा भी है कि हमें बेस्ट करना है, क्योंकि उधर हमारा इंडिया का सबसे बड़ा गोल्डन बॉय है, तो एक गर्व होता है उसके लिए.